میرے مولا دیتے آزادی ہم چین کلیں گے تحریک آزادی کشمیر کے عظیم رہنما برہان مظفر وانی کی آج دوسری برسی جو ہے وہ انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ اسی حوالے سے میرپور آزاد کشمیر میں ضلع انتظامیہ اور مختلف مکاتب فکر کی جانب سے ریلی کا انعقاد بھی کیا جا رہا ہے، جو کہ ریلی ڈپٹی کمشنر آفس سے شروع ہوگی اور میرپور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں تقریب کا جو ہے انعقاد بھی کیا گیا ہے۔ اور یہاں پر آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، میرپور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں وزیر حکومت چودھری محمد سعید صاحب، کمشنر میرپور ڈویژن چوہدری طیب اور حریت رہنما عبداللہ گیلانی جو ہیں وہ مہمان خصوصی ہوں گے۔ اور اس تقریب میں مختلف مکاتب فکر کے لوگ ہیں جو اس ریلی جو ریلی نکالی جا رہی ہے ڈپٹی کمشنر میرپور کے آفس سے، اس میں شریک ہوں گے اور میرپور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں پہنچ کر وہاں پر جو تقریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے وہاں پر شامل ہوں گے۔ کچھ نہیں مانگتا use of curfew, cutting communications,
and the turmoil in Kashmir is intensifying. The number of unmarked graves is in thousands. Who were they? Why were they killed? There is no answer to that question, ladies and gentlemen. When we talk about Kashmiris, we talk about the people, the land of the people, where subjugation and forced order is in play, where travesty of injustice has scaled at the heights. The people who are transformed from kings to material objects, subjected to the heinous crimes of totalitarian state India. People who are the results of genocide and slavery. People who are uncertain of who they truly are. But we not mind. These brutalities will not let the Kashmiris down. These brutalities will only intensify their anger and fortify their determination to see Indian occupation out of Kashmir. From Srinagar to Sopor, men, women, children come out each day, defiant of you, to demand freedom with no fears on their faces. They might have lost their eyes, not dreams. Jis dal se koi maktal na gaya, wo shaan salamat rakhti hai. Ye jaan to aani jaani hai, is jaan ki koi baat nahi. Ye jaan to aani jaani hai, is jaan ki koi baat nahi. Lord, let me ask, oh, you at the helm of international affairs, if you can help Sopor with emancipation from the manacles of Serbian slavery, if you can help mitigate the pain of people of East Timur, and if you can lambaste Russia for violating human rights in Kenya, invite and to pay heed the plight of Kashmiri people. Invite and to pay heed the plight of Kashmiri people. Don't you realize that Kashmir is a small big problem? आज से दो साल पहले हिंदुस्तान की आंखों में इतना कांटा क्यों बन गया कि वो हिंदुस्तान की फौजों ने उसको शहीद कर डाला। यूं तो कश्मीर का बच्चा बच्चा हिंदुस्तान के खिलाफ है, यूं तो हिंदुस्तान हर कश्मीरी को अपना दुश्मन समझता है। कश्मीर के अंदर कश्मीरियों का खून बहाना हिंदुस्तान अपना फर्ज मनसबी समझता है। हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियां जो खेल खेल रही हैं, उस खेल के दूसरे कोने पर उनको कोई खैर की तवक्को कश्मीर से नहीं रखनी चाहिए। कश्मीर की धरती से उनको प्यार हो सकता है, कश्मीर के आवाम से उनको प्यार नहीं है, जिसकी वजह से वो कश्मीर के बच्चों को, कश्मीर की ख्वातीन को, कश्मीर के बुजुर्गों को, कश्मीर के चरिंद परिंद को जो चीज़ वहाँ पर उनको जिंदा नजर आती है वो उनको अपनी दुश्मन कर देती है। ये पैगाम हम मस्त यूनिवर्सिटी में देना चाहते थे, जिसकी वजह से हमने ये प्रोग्राम यहाँ पर रखा। और बुरहान मुजफ्फर वानी अपना आज हमारे कल पर कुर्बान करके चला गया, उसने उसकी कुर्बानी अल्लाह को कबूल हो गई, लेकिन हमीरपुर के अंदर बसने वाले और जम्मू, उधमपुर, कठुआ और राजौरी और पुंछ के नौजवानों के लिए मैं ये पैगाम इस स्टेज से देना चाहता हूँ कि रियासत जम्मू कश्मीर हम सब की है। मीरपुर के अंदर बैठा हुआ नौजवान वो भी कश्मीर का हिस्सा है, श्रीनगर का नौजवान वो भी कश्मीर का हिस्सा है, लेकिन अफसोस का मकाम है कि श्रीनगर के अंदर अपनी जवानियाँ लुटा रहे हैं नौजवान, और मीरपुर, जम्मू और उधमपुर के लोग जो हैं वो खामोश तमाशाई बने हुए हैं। ये पैगाम आपके लिए इसलिए हम आपको दे रहे हैं कि यहाँ से इस बुरहान मुजफ्फर वानी ने बंदूक के साथ साथ जो इंटरनेट और सोशल मीडिया का हथियार इस्तेमाल किया, और इस्तेमाल करके उसने हिंदुस्तान की का मुंह जो है वो काला किया, और हिंदुस्तान के लिए वो मुसीबत खड़ी की कि हिंदुस्तान को मुसलसल कर्फ्यू नाफिज करना पड़ा। बुरहान मुजफ्फर वानी के बारे में उससे कबल दो तलबा एक तालबा ने
تفصیل سے بات کی، بلکہ سارے بات کی، 15 سالہ کا نوجوان، 15 سال میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب یہ گھر سے نکلا تھا تو صرف اس کی عمر 15 سال تھی۔ یہ ایک اسکول کے پرنسپل کا بیٹا، ایک اولاد کالج میں، جس کے دن میں جذبہ آزادی جب بیدار ہوا تو اس کی عمر 15 سال تھی، اور 15 سال کی عمر میں یہ گھر سے نکل کر ہتھیار اٹھا کر باہر نکلا، اور 7 سال سوشل میڈیا کے لیے، الیکٹرانک میڈیا کے لیے، نہ انٹرنیٹ کے ذریعے مقبوضہ جموں کشمیر کی وادی کے اندر نوجوانوں کو ہندوستانی ظلم و ستم کے خلاف نظم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہوئے 2016 میں 22 سال کی عمر میں آج کے دن بھارتی فورسز کے جبر ستم کا نشانہ بنتے ہوئے جامع شہادت نوش کر گئے۔ یہ جولائی کا مہینہ، میں سمجھتا ہوں کہ جولائی کا مہینہ خاص طور پر تحریک آزادی کشمیر اور تحریک علاقے پاکستان، تحریک تنظیم پاکستان کے لیے ایک انتہائی سرگرمین کی حیثیت رکھتا ہے۔ جولائی کے مہینے کی تاریخ پہ وہ نظر دوڑائے تو یہ جولائی کا مہینہ تھا، 13 جولائی 1931، جب 22 مسلمانوں نے اذان کی تقریب میں ڈوگرا فوج کے خلاف سینہ سر کر کے اپنے مقدس سکون سے ریاست کے اندر دو قومی نظریے کی عملی بنیاد ریاست کو 22 مسلمانوں نے رکھی تھی اپنے خون سے۔ یہ جولائی کا مہینہ تھا 19 جولائی 1947، جب کشمیری مسلمانوں نے اس وقت ریاست جموں کشمیر کے مسلمانوں کی نمائندہ کے بعد مسلم کا مسئلے پر جو تلے کرانا لہٰذا پاکستان منظور کر کے اپنے مستقبل پاکستان کے ساتھ وابستہ کیا۔ یہ جولائی کا مہینہ تھا جب 26 جولائی 1946 کو قائد مل ریش وغیرہ جو اسلام آباد کی قیادت میں کرانا لہٰذا کشمیر منظور ہوئی، اور یہ بھی جولائی کا مہینہ ہے کہ جب ہمارے دو تحریک آزادی کشمیر کے ہیرو غازی کشمیر غازی ملر آزاد ان کے بانی صدر غازی سردار محمد ابراہیم خان اور وجائے نوی سردار محمد عبدالقیوم خان بھی ہم سے اسی مہینے میں رخصت ہوئے، 31 جولائی 1948۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جولائی کے مہینے کو ایک بڑی اہمیت حاصل، یہ وجہ تھی کہ وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر جناب محمد فاروق قادری خان صاحب نے اس جولائی کے مہینے کو اس دفعہ تحریک آزادی کشمیر اور تحریک تنظیم پاکستان کے نام سے منسوخ کرنے کا فیصلہ کیا، جس کا باضابطہ اعلان بھی 4 اکتوبر ہوا، اور اس پورے مہینے کے اندر آج ظفرآباد میں قرآن زمانے کے یوم شہادت کے موقع پر پورے آزاد کشمیر کے طلبا پر بات کے بجائے تقریبی تحریر مقابلہ کیا ہے، اعلان کیا ہے، اور پورے آزاد کشمیر میں اعتماد اور تحریر پر تنقید آ رہی ہے۔ اس طرح 13 جولائی کو یوم شہدائے کشمیر ہے، 19 جولائی کو یوم علاقے پاکستان ہے، 26 جولائی کو یوم قرارداد آزاد کشمیر، اور 10 اور 31 جولائی کو جن دو قائدین کا میں نے ذکر کیا ان کی برسی کی تقریبات بھی جموں کشمیر کے جلسہ کے ذریعے تمام وزیرات آزاد کشمیر کی خصوصی ادار پر منعقد کیے جا رہے ہیں۔ آج آسیہ جہانی، جس کی زبان میں ہر وقت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پاکستان، جو جب تقریر کرتے ہوئے اتنی زبانی طرح کی ایک آدمی سن کے رو پڑتا ہے، آج اس پر بغاوت کا کلمہ چلا ہے، ملک صاحب نے یہ ذکر نہیں کیا کہ بغاوت کے کلمہ انہوں نے گرفتار کیا ہے اور انہیں جیل میں منتقل کیا ہے، اور یہ کتنی قیادت ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر، نظام کی قیادت ساری کی ساری اعلیٰ زبان ہے، پوری ریاست جموں کشمیر مقبوضہ جموں کشمیر کی گاڑیاں جیل ہے، ایک دکان بھی آپ کو آپ میڈیا پر دیکھیں گے جب آپ کو میڈیا پہ دکھائے گا تو ایک دکان بھی آپ کو کھولی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن ایک مجھے افسوس بھی ہے کہ یہاں ہم اپنا وقت بھی نہیں دے سکتے، اور آج کے دن کے لیے میرا صرف اتنا پیغام ہے کہ ہمیں اپنا وقت اگر زیادہ نہیں تو اپنا وقت ضرور کم از کم ان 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 کشمیر کے لیے جو ہمارے مستقبل کے لیے، جو پوری ریاست کے مستقبل کے لیے آج صبح سے لے کے شام تک اور شام سے لے کے صبح تک اپنے خود کے نظرانے پیش کر رہے ہیں، ان کے لیے ہمیں اپنا وقت کم از کم دینا چاہیے۔ جس دیال شہید کی برسی منانے کے لیے آج ہم سب یہاں پر اکٹھا ہوئے ہیں، اس کی شہادت جو ہے وہ کشمیر کی تاریخ میں ایک سنگ میل کی حیثیت ہے۔ برہان مظفر جب شہید ہوئے ایک نئی ہسٹری کشمیر کی بنی، کشمیر کی ہزاروں سالہ تاریخ یعنی ڈاکومنٹڈ ہسٹری جو ریاست کی ہے وہ کوئی 4500 سال کی،
कश्मीर की हजारों साल तारीख में एक अहम बात थी जो मिस कर गई अपनी बात ये, और वो बुरहान मुजफ्फर वानी शहीद की शहादत के नतीजे में हुई, यानी कि द एंटायर वैली ऑफ कश्मीर वाज लॉक्ड अप फॉर द सिक्स कंसेक्यूटिव मंथ्स। ये पूरी दुनिया में हिस्ट्री है, ये पूरी वादी कश्मीर को कंप्लीटली एक इज्तिमाई कवर के अंदर महसूस कर दिया वादी के लोगों को 6 महीने के लिए लगातार। आप अंदाजा कर सकते हैं वैसे के इंसान कि आप अपने घर में बैठिए और कोशिश कीजिए एक दिन के लिए महसूस होने की, एक दिन, और फिर देखिए उसके असर नफ्सियाती तौर पे आपके ऊपर क्या है। फिर ये देखिए कि पूरी वादी बच्चों समेत 6 महीने के लिए इज्तिमाई कवर में महसूस कर दिया जा रहा है, और कर्फ्यू का आम फैम जुबान में हम इस्तेमाल करते हैं कि कश्मीर के अंदर कर्फ्यू है, लेकिन कर्फ्यू की शिद्दत क्या होती है इसके हवाले से मैं छोटा सा वाक्य आपको अर्ज करूं। श्रीनगर सेंट्रल सिटी का वाक्य है, एक मासूम बच्ची 6 साल, कर्फ्यू है। कर्फ्यू का मतलब है कि आपको अपने घर से बाहर निकलने की इजाजत नहीं, और जब आप घर से बाहर नहीं निकल सकते आपको अपने घर की खिड़की खोलने की इजाजत नहीं है कि आप बाहर की ताजा हवा ले सकें। एक 6 साल की मासूम बच्ची अपने घर की खिड़की खोलती है, 6 साल की मासूम बच्ची, और हिंदुस्तान की काबिज अफवाज का वो रियासती दहशत गर्द जो वर्दी में मलबूस है वो उस बच्चे का निशाना लेता है और सीधा उसके माथे में गोली चलाता है। इस बच्ची ने कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी की, इसने ताजा हवा लेने के लिए घर की खिड़की खोली, इसे कहते हैं कर्फ्यू। कश्मीरी नौजवान एक जोश और मुकदमे के साथ जो कर जो तारीख आजादी कश्मीर के कारवा में शामिल हो रहे जब से ये शहीद हुए, और दूसरी जानब ये इन्हीं की शहादत का नतीजा है। मसले कश्मीर जो अरसा दराज आलमी सतह पर सर्द खाने की नजर हो चुका हुआ था, वो एक दफा फिर से शेषुक्तियों में अपनी जगह बना है, जिसके वाजह निशान जिसे फिदा हुसैन कियानी साहब फरमा रहे थे, आलमी इदारे की जारी करता हाल ही में अपनी नौकरी की पहली रिपोर्ट जो कश्मीर के ताल्लुक से उन्होंने जारी की, आलमी इदारे की जो रिपोर्ट है वो आप मुकदमे की रिपोर्ट कश्मीर के तई आलमी जमीन पर छाई मुर्दनी को ये जाहिर कर पाए किया नहीं, इसके हवाले से कुछ कहना का गलत न हो सकता, लेकिन एक चीज यकीन है वो ये कि इस रिपोर्ट ने हमें एक बहुत ही अहम मौका फराहम किया कि हम अपने सियासी और सफारती कोशिशों में तेजी लाए, जिस मकसद के लिए कश्मीरी नौजवान मताए अजीज लुटा रहे हैं उस मकसद को पाए तकमील तक हम पहुंचा सकें। हमारी कुर्बानी जो है वो रियासत जम्मू और कश्मीर के अंदर एक हकीकी और पायदार अमन के क्याम है, जिसकी वाहिद सूरत ये है रियासत जम्मू और कश्मीर से भारतीय काबिज अफवाज का मुकम्मल इंखिलाब और मुसल्लमा उसूलों के तहत रियासत की आवाम को मुनसिफाना इस्तेसवाब राय के जरिए एक मौका फराहम किया जाए वो अपने सियासी मुस्तकबिल का तयन कर सके। सरसर है किस चीज का कि उस उन कुर्बानी का जिसमें रब माए बच्चे और बूढ़े और उनके साथ साथ मकबूल पट
हार चेल अफसर गुरु शुजा बुखारी ये वो सारे नाम हैं और वो गुमनाम वो नाम जो हमारे तारीख का हिस्सा नहीं बन सकते, लेकिन सबसे बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन गुरु आपकी बहुत सरसर है। बुरहान वानी ने उस सरसर को जिंदा किया और ये इसी तरह आगे बढ़ता रहे, लेकिन हमारी जुम्मेदारी कि हम इसको कैसे आगे लेकर जाए। एक रिक्वेस्ट है बच्चों से, बड़ों से और उन वालदैन से जो यहाँ बैठे हैं जिनके बच्चे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाते हैं, उनकी जुम्मेदारी में भी शामिल है कि वो मैनेज करें कि उनका बच्चा रोज तारीख का एक वर्ग पढ़े। मैं नहीं कहता कोई किताब पढ़े, मैं नहीं कहता पूरा देश पढ़े, मैं नहीं कहता आप किताब लिखने की पढ़े, मैं सिर्फ कहता हूँ कि रोज एक किताब का वर्ग तारीख का पढ़े। ये उनका कॉन्ट्रीब्यूशन हो, ये हमारा फ्यूचर हो। आपकी तकलीफ के जो कीनोट स्पीकर थे डॉक्टर अब्दुल्ला गिलानी, मैं समझता हूँ कि इन तमाम बातों के बाद किसी और चीज़ का तस्करा शायद दोहराने के मुतरादिफ होगा। मैं सिर्फ एक शेर के साथ लामा के एक शेर के साथ बात खत्म करना चाहूँगा। जिस खाक के खबीर में हो आतिश जनाब, जिस खाक के खबीर में हो आतिश जनाब, उनके नहीं के सर्द हो वो खाक अर्जुमन। और इसके साथ ही मैं यकीन दिलाना चाहता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के अवाम तो तहरीक आज़ादी कश्मीर की बिला तनख्वाह फौज हैं, लेकिन आज़ाद कश्मीर के सरकारी मुलाजमीन वो इस तहरीक की तनख्वाह दार फौज हैं। और तौर पर हमें जो तनख्वाह मिलती है और ये हुकूमत, ये निज़ाम, ये सेटअप, ये इदारे, ये मुलाजमतें, ये तरक्कियाँ, ये तकर्रियाँ, ये सब तहरीक आज़ादी कश्मीर की बुनियादी मिलत हैं। ये तहरीक अगर अपने मंत्री अंजाम तक नहीं पहुँचती तो यूँ समझ लीजिए कि हमने अपनी ज़िंदगी और अपनी मुलाजमत और अपना कैरियर जो है उसको ज़ाया कर दिया। मुझे समझ नहीं आ रही क्या कह रहे हैं। ये सिलेक्टेड कैपिंग है और संजीदा कैपिंग जहाँ पे उस अजीम हीरो की बातें करने आए थे, जिसके लिए कहा है कि 16 या 17 साल की उम्र में या और आज़ादी कश्मीर की तारीख इससे भरी पड़ी है। ये कश्मीरी इंतफादा का शायद तीसरा दौर है और इससे बाद शायद हमें जितनी कुर्बानियाँ कश्मीरियों ने दी, अल यकीन जो आज़ादी की तहरीक है गिलानी साहब, मैं लिख के सब लोगों के नाम लाया था कि मैं जब आऊँगा तो मैं प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ताजर बुकला साफी मोहसिन शहर वो दो बच्चियाँ बैठी थी उनको स्टेज पर बैठे हुए ये सब क्योंकि क्या थे, लेकिन हमारे पास जो रेफरेंस मॉडल है मुसलमानों के अंदर वो अल्जीरियन मॉडल है। अल्जीरियन ने और कहते हैं कि लाख लोगों की कुर्बानी थी और क्या कहता था, तो लाख पर कम नहीं पहुँचे आज़ादी के अंदर की कभी नजर नहीं आई और उसके लिए क्या करना है। कश्मीरियों ने अपना हक अदा कर दिया है और हर उस शबा जिंदगी में किया है, मुजाहिदीन ने नहीं किया, आर्मी जो भी कश्मीरी है शहादत उसने पेश की है, वो कारोबार से मुतल्लिक है, वो साफी है। अभी इसे पास में आपने शुजा बुखारी से देखा राइजिंग कश्मीर को किस तरह ऑर्गेनाइज किया और किस अच्छे खूबसूरत तरीके से वो आज़ादी बहुत सारे अनसंग हीरो थे। बुखला ने कुर्बानियाँ दी, कारोबारी लोगों ने दी, आम आदमी ने दी, बच्चों ने दी, ये
किसी को भी देखना जो मेडिकल की स्टूडेंट थी और आप पे मेहंदी लगाने के ये लगवाने की खाश करती थी और वो शहीद हो गए। उसने हमें इस तरफ जो है शायद थोड़ा ज्यादा तवज्जो देने की। इस वक्त अगर आजादी कश्मीर चल रही है तो उन कश्मीरियों के साथ चल रही है जो वहां पे कुर्बानियां दे रहे हैं, या उस पाकिस्तानी कश्मीरी डायस्पोरा की वजह से है जो तवज्जो दिलाता है दुनिया की मुख्तलिफ मौकों पर उस इशू की तरफ। और वहाँ मैं जनाबे इस वजह से कि मेरी पार्टी से ताल्लुक रखते हैं एक बड़ी बेहतर तजवीज़ दी उन्होंने कि भाई कोई एक दिन साल का मुकर्रर कर लें जहाँ सब कश्मीरी मुत्तहिद होकर जो दुनिया का वर्ल्ड फाइनेंशियल कैपिटल है लंदन वहाँ पर इकट्ठे हो जाएं और मैसेज दें दुनिया को। हिंदुस्तान तो उस कश्मीर में किसी को जाने नहीं देता, जिस कदर जुल्म बर्बरियत है दुनिया उसको देख नहीं पाती। कोई शक नहीं है कि सोशल मीडिया और ये जो इलेक्ट्रॉनिक एज है इसका बड़ा रोल है, लेकिन हिंदुस्तान के बड़े कंट्रोल है। इन रियल सेंस इट्स अ रोग स्टेट। अभी UNHICR की जो रिपोर्ट है जिसका बहुत चर्चा है और दुनिया उसको मान रही है तो उसको ब्लॉक करने के लिए आप देखिए उन्होंने क्या एक सिमिलर आईडी क्रिएट कर ली और उसको ब्लैंक छोड़ दिया और उस पर जितने लोग जो है उस वेबसाइट को हिट करते हैं तो 32 मित्र उसकी तरफ चले जाते हैं और वहां कुछ नहीं मिलता जो कुछ हम कर रहे हैं। इसके लिए भी आज फिलहाल कनाब रियाजम और पिछले दिनों तशरीफ लाए हुए थे अली रजा साहब तो ये बात हुई थी कि हम कुछ इस सारे मटेरियल पर अपनी एफर्ट भी करें, कुछ कश्मीर रिलेशन सेल और आजाद कश्मीर हुकूमत कुछ हार्ड कॉपी भी बनाए कुछ आने वाले लोगों को कुछ अपनी वेबसाइट पर भी हटा दें। बदकिस्मती से उस रिपोर्ट में कुछ छोटी छोटी खामियां हमारी भी निशानदेही की जो बड़ी आसानी से दूर की जा सकती हैं एंड हम कह सकते हैं कि ये उसकी रिपोर्ट थी यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट कमीशन की, उसमें हमारे बारे में ये निशानदेही की थी हमने ठीक कर दी। और आप सारी दुनिया तवज्जो फरमाए हिंदुस्तान की तरफ, हिंदुस्तान क्या है तो शायद हम जो है करैया असलम मलिक साहब को मैं खैर एसोसिएशन में पेश करता हूँ कि एक तो ये ऑर्गेनाइज करते हैं फिर इज डेयर इनफ के इन्होंने जो मैं सोच रहा था उन खामियों की निशानदेही की और मुझे लगा कि मैं अब उस पर बोलूँ कि शायद लोग इतना माइंड नहीं करेंगे तो फॉर द रीज़न का कि ये इशू नया बनना इसको देखने हैं। ये जैसा मैंने पहले कहा कि मेरी नज़र में कश्मीरी इंतफादा जो है उसकी तीसरी वो चल रही है लहर और भरपूर चल रही है। गिलानी साहब कहते हैं 6 महीने का कर्फ्यू आसान बात नहीं है, दुनिया के किसी और मुल्क में 2-3 दिन का होता वहाँ पे शाम में कर्फ्यू लगाया उन्होंने बहुत बुरे हालात है वहाँ पे तो दुनिया चीख पड़ी कि आम आदमी का क्या होगा और कैसे बाहर निकलेगा, उसकी जरूरियात जिंदगी कैसे मिलेंगी, जख्मी होने वालों को कैसे बाहर निकाल कर पहुँचाया जाए, इसका अपराध कैसे पहुँचे, क्या कश्मीरियों को नज़र नहीं आते हैं? कश्मीरियों का मुस्तकबिल जो है कोई बिला शक व शुबा पाकिस्तान के साथ मुंसलिक है, वो माशी आप मुस्तकबिल कह रहे हैं, वो सियासी समाजी जुग्राफियाई मजहबी हर दिन मिला है तो वो इसी तरह बात है और उस पर हमें शायद इतना अल्टीमेट जो डिसीजन आना है इंशाल्लाह वो यही आना है। तो जो सब की चाहे वो किसी भी तरह के हैं एक ही पॉइंट पर बनने की हमें आज़ादी हासिल करनी है। आसिया जनाबे के हर जेल में हैं, बाकी लीडरशिप बंद है, उनकी जानों को खतरा है, हिंदुस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, उसके लिए किसी मुसलमान की किसी आज़ादी चंद की जान लेना कोई मसला ही नहीं है। तो हम दुनिया की जो जहाँ आज़ादी के लिए वहाँ उन लोगों की जान की तहफ़्फ़ुज़ भी कोशिश करें लेकिन शायद
करना उसे हम शेयर नहीं करेंगे, हम सेम स्ट्रेटजी अडॉप्ट नहीं करेंगे, अपनी अपनी करते रहेंगे, डफरी बनाएंगे तो हम उस मंजर की तरफ नहीं पहुंचेंगे। यकीनन जो वो चश्मे टूटते हैं कहीं से भी, वो दरिया बन के उसी समुंदर में गिरते हैं, उसको रोकने से कोई, उनको गिरने से कोई रोक नहीं सकता, प्रोफेसर बाजवी गवारस साहब। लेकिन बहुत सारे चश्मे ब्रांचेस बनती हैं और रास्ते में कहीं गुम हो जाते हैं। 1 लाख कश्मीरी, 12 लाख में से 1 लाख कश्मीरी इकट्ठे हो गए, बट वहाँ पे इंतजार हो गया, तो ये इट ड्रॉ वर्ल्ड अटेंशन एंड पीपल स्टार्ट वर्किंग टुवर्ड्स अस। और आज़ादी किसी दूसरे ने आपको नहीं दिलाया, लेकिन आप सबका एक गोल है और हमें हिम्मत नहीं आती, कम अटेंडेंस से घबराना नहीं है, ये बढ़ सकती है, बढ़ेगी इंशाल्लाह और हम इस तरह बढ़ते रहेंगे।